भट्टा मजदूर। ऐसे कविता, तुमने अपना चेहरा देखा, तुमने अपना चेहरा देखा, इस चेहरे पर अब खेती किसानी के रंग नहीं बचे। तुम्हारा हाथ कोयले की तरह काला होता जा रहा है। गांव से पलायन किया ईंट भट्ठों पर पैसे कमाने, गांव से पलायन किया ईंट भट्ठों पर पैसे कमाने। वहां तुम्हारे ऊपर काम ही नहीं, कोयले का कालापन भी सवार है, जिसे ना चाहते हुए भी तुम्हें ढूंढना पड़ता है। मुझे पता है तुम आग पर चलते हो, कोयले की उस आग से ईंट भी पकती है, और तुम्हारा चेहरा, अरमान और सब कुछ। मुझे पता है तुम आग पर चलते हो, कोयले की उस आग से ईंट भी पकती है, और तुम्हारा चेहरा, अरमान और सब कुछ। पैरों की चप्पलें गलकर सट नहीं जाती, यह सौभाग्य है तुम्हारा, पर बाल का कालापन लगातार बढ़ता जा रहा है। इतना कुछ खोने के बाद भी तुम्हारी रोटी और दाल कितनी सुरक्षित हैं। वह तुम्हारे साथ होने को राजी हैं। तवे पर सिकने के बाद रोटी में उजलापन बचता है, तवे पर सिकने के बाद रोटी में उजलापन बचता है, या वह भी तवे के कालापन का शिकार हो जाती है। मेरे देश के नए नए लाल चेहरे, तुम्हारे ऊपर कोयले का हमला जारी है। तुम अपने पेट की आग में अपने बदन का रंग खो रहे हो। तुम अपने पेट की आग में अपने बदन का रंग खो रहे हो। तुम्हारी उंगलियों के नाखून में मिट्टी की जगह कोयले की धूल कस गई है। आंख बिना काजल लगाए ही काली दिख रही है। सोचता हूँ तुम्हारे लौट आने पर खेतों में खड़ी फसलें भोलेपन से खिलखिलाकर हंसेंगी, तुम्हारा उपहास करेंगी, या तुम्हें देखकर रोएगी इस बात पर कि उनकी कोख अब उतनी उर्वर नहीं रही जिसमें समा सके उसका पूत, और उसे नहीं जाना पड़े किसी क्रूर शहर के जानमार सफर पे। घर का उजाला खोजने गए मुसाफिर, तुम लौट आओ। उजाला कब, कितना और किस तरह आएगा पता नहीं। उजाला कब, कितना, किस तरह आएगा पता नहीं, पर तुम्हारे चेहरे का बदलता हुआ रंग मुझे बहुत परेशान करता है।